तो आज हम बनाएंगे चिकन वेजिटेबल सैंडविच, जो कि बनाने में बहुत आसान है। हल्की भूख में हल्का सा सैंडविच। सबसे पहले चिकन में थोड़ा सा पानी डालकर उसको नरम कर लेंगे और उसमें काली मिर्च, नमक और थोड़ा सा ऑयल और सब्जियां डालकर आलू मैश कर लेंगे और थोड़ा सा मिक्सचर बना लेंगे। अब हम एक सैंडविच के ऊपर, ब्रेड के ऊपर मायोनीज़ लगा लेंगे और एक के ऊपर चिली सॉस लगा लेंगे और थोड़ा सा जो मिक्सचर बनाया है वो उसके ऊपर लगाकर तो उसको बंद कर देंगे और दरमियान में से काट लेंगे। थोड़ा सा ऑयल लगा के सैंडविच मेकर में रख देंगे और जब थोड़े से ब्राउन हो जाएं तो सैंडविच तैयार हैं। मज़ीद ऐसी रेसिपी के लिए मेरे चैनल दिल से पकाया को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मज़ीद ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। शुक्रिया दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।